ये देखो ये गाड़ी ऐसे चलेगी, इधर से गोल गोल घूमेंगी सब। अभी हम इस गाड़ी को इधर घुमाएंगे, ऐसे गोल गोल इस पटरी के गोल गोल आसपास घुमाएंगे। वो चलो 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 इधर इधर घुमाओ, चलो चलो। ये देखो ये इधर आ गई। अभी इसको हम फिर से घुमाएंगे ऐसे। देखो वो ट्रेन चल रही है, उसको चलने देते हैं और हम इसको घुमाएंगे, गोल गोल घुमाएंगे। अरे अरे ट्रेन से एक्सीडेंट होते होते बच गया। ये देखो ये कार भी चलेगी, इसको भी चलाएंगे, इधर घुमा घुमा के चलाएंगे। हटो हटो बस हटो हटो। इस बस को हम इधर रखते हैं, अभी इस कार को चलाएंगे, ये भी चलेगी ऐसे गोल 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 गोल। ये देखो ये गोल गोल। चलो चलो गोल गोल चलो, ऐसे ऐसे चलो, इधर से घूमते घूमते ऐसे ऐसे, ये इधर से ऐसे ऐसे। वाह मेरी कार कितनी अच्छी चलती है। ओहो ये देखो टचअप हो गया। नहीं नहीं हम फिर से चलाएंगे इसको, जाने दो, ट्रेन से एक्सीडेंट होते होते बचा है। ये कार भी चलेगी, इधर गोल गोल चलेगी। ये देखो अभी इस मारुति को चलाएंगे, ये भी जाएगी इधर गोल गोल घूमते घूमते। ओहो इसने तो ठोकर लगा दी इसको, इधर करो, ये इधर से चलेगी, ऐसे ऐसे चलेगी, घूम घूम के आएगी। देखो देखो कितनी अच्छी घूम रही है मेरी मारुति। ये इधर लाओ, इधर चलो, इधर इधर से ऐसे ऐसे ये पूरा गोल गोल घूमेगी। ये देखो मेरी ट्रेन भी चल रही है गोल गोल, लगातार चल रही है, तो रुकने का नाम ही नहीं लेती है। अभी इस ट्रैक्टर को चलाएंगे, ये इधर से घूम के आएगी ऐसे। अरे अरे ट्रेन तो रुक गई। नहीं नहीं फिर से चलने लगी, उसको जाने दो, हम अपनी गाड़ी चलाएंगे, वो तो अपने आप चल रही है, हमें अपनी गाड़ियों को चलाना पड़ता है। देखो ऐसे ऐसे चली चली। ये देखो अभी इसको हम घुमा के लाएंगे ऐसे गोल गोल। हटो हटो ट्रैक्टर हटो। अरे अरे ट्रेन पलट गई। ओहो ट्रेन पलट गई। अरे अरे ट्रेन गिर गई मेरी। चलो चलो। ओहो ट्रेन फिर से चलने लगी, इसको सही करना पड़ेगा, इसमें तो प्रॉब्लम आ गई है। ये देखो इसको, ये तो बार बार फंस रही है। ओहो मेरी ट्रेन इतनी बेकार हो गई पलटने की वजह से, सही से नहीं चल रही है। कोई नहीं, हमें अपना ट्रैक्टर चलाना है, हम तो अपने ट्रैक्टर पे फोकस करेंगे। हटो हटो मुझे अपना ट्रैक्टर इधर लाने दो। चलो चलो ये आएगा इधर ऐसे ऐसे। ये देखो घूमते घूमते जाएगा। हम इस ट्रैक्टर को चलाएंगे इधर इधर, ट्रेन के पीछे पीछे चलाएंगे गोल गोल। चलो चलो इधर से चलो, ये ऐसे चलो गोल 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 गोल। ट्रैक्टर के पीछे ठोक दो उसको। ओहो इसने तो उसको ठोक दिया। कोई नहीं, हम अपनी बस को चलाएंगे। ये देखो मेरी बस, ये भी चलेगी, गोल गोल चलती है, कितनी अच्छी बस है। चलो चलो बस चलो, ट्रेन के साथ चलो। चलो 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 चलो। हटो हटो ट्रैक्टर हटो, मेरी बस जा रही है, हटो हटो। ये देखो अरे अरे ट्रेन तो फिर रुक गई। ओहो चलो चलो तुम भी चलती रहो, बस भी चलेगी। चलो चलो। ये देखो गोल गोल। ओहो बहुत ज़्यादा चल रही मेरी बस, अभी इस ट्रेन को रोकना पड़ेगा। ओह इसने तो टावर को भी हटा दिया, खंबे को भी, लेकिन बस के सामने आके रुक गई। चलो चलती रहो बस, ट्रेन मेरी चलती रहेगी। अभी हम इस जीप को चलाएंगे। ये देखो मेरी जीप ऐसे ऐसे आ रही है, इतनी बड़ी जीप है, ये भी चलेगी इधर गोल गोल। अरे अरे पिंकू तो कूद गया। चलो चलो जीप को चलानी है, यहाँ पे बैठो, अपनी सीट पे बैठो, तुम्हें जीप चलानी है। चलो ये हो बस को धक्का मार के जाएगी। हटो हटो हटो, मुझे आगे जाना। ओहो इसने तो बस को गिरा दिया। अरे नहीं कोई नहीं, हम बस को ऐसे मार के चले जाएंगे, हमको ट्रेन से पहले निकलना है। ट्रेन आगे चली गई। चलो चलो। वो मेरी जीप चल रही है ट्रेन के साथ। ओहो इसने तो ट्रेन को ठोकर मार दी, ट्रेन तो गिर गई। अरे फिर से पलट गई। ओहो लगता है ट्रेन खराब हो गई, चल नहीं रही। अभी क्या करेंगे, इसको तो बनवाना पड़ेगा, खराब हो गई। अभी इसको चाबी को घुमाएंगे। अरे मेरी ट्रेन फिर से चलने लगी। ओहो फिर से फंसी, तुम्हें चलना है। चलो चलो। ओह मेरी ट्रेन चलने लगी, बच गई, खराब नहीं हुई, इसको तो बनवाना नहीं पड़ेगा फिर से। ओहो ये तो रुक जा रही है बार बार। अरे अरे चलो चलती रहो। देखो मेरी ट्रेन फिर से चलने लगी, लेकिन बहुत स्लो चल रही है, अभी तो लगता है खराब हो गई। ओह अभी हम इस जीप को चलाएंगे, उसको छोड़ो। ये देखो इधर से ऐसे ऐसे ये चलेगी। अभी इस ट्रेन को बंद कर देते हैं, तो इसका तेल खत्म हो गया, इसको फिर कभी चलाएंगे। अभी हमें अपनी जीप चलानी है ऐसे गोल गोल। इस ट्रैक्टर को लाएंगे अपने जीप के पास, और इस ट्रक को भी, ये भी ट्रैक्टर है, इसको भी यहीं लाके खड़ा कर देते हैं। ओहो मेरी बस तो कब से गिरी पड़ी है, सीधी हो जाओ, खड़ी हो जाओ। और ये मेरी सारी गाड़ियाँ यहाँ पे इकट्ठा हो गई हैं चल चल के। देखो कितनी सारी गाड़ियाँ हैं, ये देखो